गांव में एक गरीब किसान अपने पुराने ट्रैक्टर से खेत जोत रहा था। एक शरारती बंदर पेड़ पर बैठकर उसे ध्यान से देख रहा था। कुछ देर बाद किसान पानी पीने चला गया और ट्रैक्टर को चालू छोड़ दिया। बंदर तुरंत नीचे उतरा और सीट पर बैठ गया। जैसे ही उसने लिवर दबाया, ट्रैक्टर तेजी से चलने लगा। बंदर डर गया और खेत टेढ़ा हो गया। जब किसान वापस आया तो वो हंसा और ट्रैक्टर बंद कर दिया। बंदर शर्म से पेड़ पर चढ़ गया।